ये सर हमारे पास में आए थे जिनको कि शोल्डर में और इधर जो हमारी बाइसेप है ट्राइसेप है इसमें थोड़ा सा पेन था और स्टिफनेस थी जिसकी वजह से सर आए थे। इनके पहले इनकी वाइफ का हमने मैनेजमेंट किया है और इनके काफ़ी खास मित्र जो सर हैं सिन्हा साहब उनका काफ़ी मैनेजमेंट किया। सर अभी आए हैं, सर का मैनेजमेंट कर रहे हैं। आज अभी ये प्री सेशन हम इनका एक वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। इसके बाद में अभी डू द किक टेक्निक विच इज़ वेरी एडवांस टेक्निक फॉर द शोल्डर जॉइंट और उसके बाद में हम रिजल्ट देखेंगे। सर का थोड़ा सा हम फीडबैक जानना चाह रहे थे कि इतने दिन से हमारे सेंटर पे आ रहे हैं, क्या फीडबैक है आपका? नहीं, बढ़िया है, रिलैक्स हो जाता है आपके ट्रीटमेंट के बाद से। वाइफ का जो मैनेजमेंट किया है भी ठीक है और आपके 1.5-2 महीने आती रही वो लगातार। अजीज मित्र का क्या हाल है? सत्यानारायण भी ठीक है, सत्यानारायण भी ठीक है। ठीक है, किस तरीके से वो आए थे और कैसे हाँ, गए थोड़ा बताइए। चल ही नहीं पा रहे थे वो, मतलब उनको एक तरह से कैरी करके लाना पड़ा था, लेके लाना पड़ा था। दो लोग पकड़ के लेकर के आए थे और अभी वो ठीक है, गाड़ी चला रहे हैं। गाड़ी भी चला रहे हैं, वॉक करने के लिए जाते हैं 2 किलोमीटर। उनकी सक्सेना सर के बारे में बताते थे, उनकी सर्जरी प्लान थी, 2 दिन के बाद में सर्जरी प्लान थी और हमारे पास आए थे कि अब सर्जरी के लिए जा रहे हैं तो मैं कहा कि नहीं ठीक है रुक जाते हैं। अभी प्री सेशन थोड़ा सा ये हाथ को सामने ऐसे उठा करके दिखाइएगा। हाँ सामने उठाइए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। नीचे कर लीजिए, साइड में ऐसे उठा करके दिखाइएगा, साइड में उठाइए जितना आप उठा सकते हैं, ठीक है। चलिए, ये रेंज ऑफ मोशन हमने देखा बिफोर सेशन। इसके बाद एक टेक्निक होती है जिसको भी हम अप्लाई करेंगे, वो बहुत एडवांस टेक्निक है और ऐसे बैठ जाइए हमारी तरफ। सिर्फ 1 से 2 मिनट हम ट्रीटमेंट करते हैं। कई लोग वीडियो में पूछते हैं कि क्या ये 1 मिनट में ही हो गया, तो सच्चाई यही है कि हाँ 1 मिनट में हो गया। किसी को अगर इसमें शक होता है तो आकर के हमारे पास मिलिए और केस को लेकर के आइए जिसको हम एक्सेप्ट करेंगे और 2 मिनट में 4 मिनट में जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है वो हम करके दिखाएंगे, ठीक है। अभी प्रॉपर सामने जो पेशेंट है उनका डायग्नोसिस कैसे हम कर रहे हैं, करते रहिए आप, एक्सरसाइज करते रहिए। और जब भी हम मैनिपुलेशन करते हैं, स्पाइन का मैनिपुलेशन करते हैं, तो उसमें भी हम पेशेंट का असेसमेंट करते हैं। वी डू द प्रॉपर असेसमेंट जिसमें कई बार रोटेशन हो रखा रहता है, इस तरीके से वर्टिब्रा टिल्टेड रहती है, तो हम पाल्पेट करके असेसमेंट करके कहाँ पे कौन सी नर्व कंप्रेस कर रही है उसके हिसाब से हम मेजरमेंट करते हैं, उसके हिसाब से थ्रस्ट देते हैं। तो मेरी ये गुजारिश है, मेरा वीडियो कोई भी यूट्यूब पे पड़ा हुआ वीडियो देख करके कदापि किसी भी पेशेंट के साथ में एक्सपेरिमेंट मत करिए, वो बहुत हार्मफुल हो सकता है। बिकॉज सारे लो बैक पेन के केसेस, फ्रोजन शोल्डर के केसेस एक जैसे नहीं होते, सारे केसेस में बहुत डिफरेंस है। अगर अच्छा क्वालिफाइड डॉक्टर थेरेपिस्ट बनना है तो प्रॉपर असेसमेंट इज़ वेरी मैंडेटरी। हर पेशेंट का प्रॉपर असेसमेंट करना चाहिए, उसके बाद ही ट्रीटमेंट करना चाहिए। अभी पॉज कर दिए। अभी हमें ट्रीटमेंट करते हुए 2 मिनट हो गए हैं। 2 मिनट का हमने ट्रीटमेंट किया सबका। प्री ट्रीटमेंट भी हमने रेंज ऑफ मोशन देखा था जिसको फ्लेक्शन रेंज ऑफ मोशन बोलते हैं और अबडक्शन रेंज ऑफ मोशन बोलते हैं। अभी सिर्फ 2 मिनट हमने ट्रीटमेंट किया होगा। कोई मेडिसिन स्टेरॉइड इंजेक्शन कुछ दिया अभी नहीं। उठा करके दिखाइए हाथ को सामने, सामने उठाइए, ये देखिए रेंज ऑफ मोशन देखिए, शोल्डर फ्लेक्शन कहाँ से कहाँ पहुँच गया। साइड में उठाइएगा सर, वेरी गुड, जिसको अबडक्शन रेंज बोलते हैं। जितना आप उठा सकते हो उठाइए, ये देखिए फुल रेंज ऑफ मोशन हमने अचीव किया विद इन 2 मिनट। 2 मिनट का काम, दैट टू विदाउट मेडिसिन, विदाउट सर्जरी, विदाउट इंजेक्शन, कोई इंजेक्शन नहीं, कुछ नहीं। अभी जो बहुत एडवांस टेक्निक हमने यूज़ करी, दिस इज नोन एज के टेक्निक, बहुत एडवांस चीज़ है। के टेक्निक, काइनेटिक चेन एक्टिवेशन टेक्निक इसको बोलते हैं, जो भी हमने अप्लाई किया, आपका पहले कभी नहीं किया था। तो अभी कैसा एक्सपीरियंस रहा सर, थोड़ा बताइए लोगों को, आपके साथ में भी पहली बार हमने किया। ये जाम सा लग रहा था कंधा, पर ये फ्री हो गया, एकदम फ्री हो गया। तो फ्रोजन शोल्डर का कई बार हमारे पास केस आते हैं, 6 महीना साल भर का पुराने केस हैं, उनका मेजरमेंट करते हैं। एक परमिशन चाहिए, क्या दूसरे लोगों को वीडियो दिखा सकते हैं? और बाकी लोगों के लिए क्या मैसेज है जो लोग ये वीडियो देखेंगे? मैसेज यही है कि मेडिसिन पे डिपेंड मत होइए, ये भी एक टेक्निक भी एक मेडिसिन ही है जो आप लेकर के अपना शरीर चुस्त दुरुस्त रख सकते हैं। सर ठीक है, चलिए मिलते हैं बहुत जल्दी। जय हिंद, जय भारत। ठीक है।